फैक्ट नंबर 1, यदि आप 8 साल 7 महीने और 6 दिन तक लगातार चिल्लाते हैं तो आप एक कप कॉफ़ी को गर्म करने लायक साउंड एनर्जी को प्रोड्यूस कर सकते हैं। फैक्ट नंबर 2, दोस्तों आपके यह जानकर होश उड़ जाएंगे, यदि आपके शरीर में मौजूद डीएनए को खोल दिया जाए तो इसकी लंबाई 10 अरब मील होगी, मतलब इतनी लंबाई कि हम सूरज से प्लूटो और फिर प्लूटो से सूरज को भी नाप सकते हैं। फैक्ट नंबर 3, छींकना एक आम प्रक्रिया है, पर यह बात जानकर आप अगली बार छींकने में जरूर सावधानी बरतेंगे। यदि आप बहुत ताकत से छींकते हैं तो आपकी पसलियों में फ्रैक्चर भी हो सकता है, और यदि आप छींक को दबाने की कोशिश करते हैं तो आपके सर और गर्दन की ब्लड वेसल्स नष्ट हो सकती हैं। आप अपनी जान से हाथ धो सकते हैं। फैक्ट नंबर 4, क्या आपको पता है जब कोई मानव छींकता है तो उसकी छींक की गति लगभग 100 मील प्रति घंटा होती है।